दोस्तों जरा रुकिए और जहन्नम से बचने की दुआ सुनते जाइए और हो सके तो इस वीडियो को सेव कर लीजिए ताकि अगर आप ये दुआ भूल भी जाएं तो वीडियो की मदद से आप दोबारा इस दुआ को याद कर सकें। प्यारे नबी का प्यारा फरमान है कि जो शख्स 3 मर्तबा जहन्नम से पनाह मांगता है यानी यूं कहता है अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, तो जहन्नम अल्लाह ताला से फरियाद करती है ऐ अल्लाह इस शख्स को जहन्नम से पनाह दे दीजिए। सुबहान अल्लाह।